फ्रेंड अगर j4 फ़ोन आ जाए, सैमसंग j400 है, देख लीजिए। अगर इसके अंदर माइक वाली प्रॉब्लम आ रही है, पत्ता कट जाए, जो हेडफोन का कनेक्ट होता है उसका कट जाए, तो उसकी सप्लाई डायरेक्ट मैं बता देता हूँ आपको। जो ये जैसे माइक पत्ता कट चुका है ऑलरेडी, और अगर इसकी सप्लाई ढूंढनी है, माइक की जो सप्लाई होती है प्लस पॉइंट की जो होती है, ये देख लीजिए, ये वाला प्लस होता है, और जो ग्राउंड होता है, दो सप्लाई होती है। एक को ग्राउंड कर दीजिए कहीं पे भी, और दो सप्लाई होती है। जो ट्रैक एक साइड वाले कैपेसिटर पे होता है, एक सेकंड वाले पे होता है। उसके बाद अपना माइक 100% वर्क करेगा। सेकंड जो ऑप्शन होता है, जैसे कि ऐड कनेक्टर होता है, इसके साथ माइक कनेक्ट होती है, तो आप पूरा चेंज कर सकते हो, या फिर डायरेक्ट माइक लगा के भी चेंज कर सकते हो। ये माइक एजुटेड माइक की तरह वर्क करेगा, और आप यहाँ पे शिफ्ट कर सकते हो। तो अच्छे से देख लीजिए कौन सा वायर कैसे लगा हुआ है। ओके फ्रेंड।